मौज करते, हाँ मौज करते वाह बेटे वाह, अरे वाह शेर हो तुम तो। पैर सीधा हो रहे तो तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई। ताकत लगाओ प्रियांशु। चला तो बाल कितना देर बेटे, ओ बेटे मौज करते, हाँ मौज करते वाह बेटे वाह, अरे वाह शेर हो तुम तो। अरे तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई। सब खुल गया। प्रियांशु से तेज। अरे हो गया कुछ। अबे पीछे से आओ, पीछे से। अरे सच में हुआ। अरे भाई रोक नहीं रे। बेटे, ओ बेटे मौज करते, हाँ मौज करते वाह बेटे वाह, अरे वाह शेर हो तुम तो। अरे तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई। ये सत्यम तुम पीछे से आ जाओ। सत्यम तू आना पहले। हाँ हाँ सत्यम तुम पीछे से देखना, बीच में अचानक स्पीड में इंक्रीज कर जाता है। अरे यहीं पे आके बोलना प्रभा करके। एक बैग पीछे खींच लेना, पीछे खींचिए एक बैग। लगना कि फोटो आईफोन मतलब ये आईफोन में लगेगा क्या? हो तो गए। हाँ ये करो। हिमांशु हमारे सारे चुतिया फ्रेंड्स सब एक ही जगह। क्या बोल रहा है? ये चुतिया तो साला बोलेगा। देख रहा वीडियो बना रहा है। अरे यहाँ पे थोड़ी तो पीछे में अटका देंगे। लाइव है लाइव है। अरे भाई तोड़ तार दो। आई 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 निकलो निकलो बाहर निकलो, निकलो ना बाहर निकलो। नाम बता बल्लू कहाँ गया रे? बहुत मजा है ना। चल सुनो फोटो खींचो। रुक लाइव हटे तो पहले लाइव तारे कैसे करें? ओह गिर दे दी है। लगना कि शॉट और आईफोन मतलब ये आईफोन तो लगेगा क्या? अरे क्या कर रहे हो? अरे उनको भी बताइए को लाइव में। हमको भी चाहिए। देखना जले नहीं। ए हिमांशु ए निशान पकड़ दो यार, ऐसे पकड़ना। जा सोनू चुतिया है तुम। सीना में अटैक जा रहा है। कसम से नहीं कुछ करना।
अरे अरे ले ले कहाँ गया